Hello and welcome to my vlog. My name is Yasir Afridi, and today this vlog is about a new car. Hope you guys will like this vlog. So let's check it out the vlog. So guys, today the thing is that this vlog is for those people. This vlog is for those people who said that you have only taxi and home, and you're like going anywhere in taxi. So guys, I want to tell you guys, and today I will show you my new car in this vlog. ये व्लॉग का सिर्फ मेरा मतलब भी उन लोगों के लिए था कि जो लोग कहते हैं व्लॉग में कि यार आपका जो वो है मतलब कि आप लोग टैक्सी में घूमते हैं, तो भाईजान मेरे सिर्फ इतना सुन, ये माइंड ना करे कोई और, ये उनके लिए है, उन लोगों के लिए है कि जो मुझे ऐसे बातें करते हैं, मतलब ऐसे बोलते हैं। यही वो टैक्सी है, बैक पे आप लोग देख सकते हैं। और ये हमारी न्यू गाड़ी है, टैक्स बार्गेन से निकाली है। तो मैं सोच रहा अंदर भी मैं इसकी विज़िट करा था, पर इसकी चाबी जो है वो मेरे भाई के साथ है, भाई कहीं ले गए हैं। अब कुछ इनको नहीं, इसकी बाहर से विज़िट कराते हैं कि कैसी गाड़ी है।